أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فنا مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے سب تعریف ہے اللہ کے لیے جو مالک ہے سارے جہان والوں کا بہت مہربان نہایت رحم والا ہے مالک ہے جو روز جزا کا ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں ہم کو سیدھا راستہ چلا راستہ ان کا جن پر تو نے انعام کیا نہ کہ ان کا جن پر تیرا وضع ہوا اور نہ بہکے ہوگا آمین صدق اللہ العظیم آئی ویلکم آل آف یو ان دی آن لائن سیشن آف الیکٹرو میگنیٹک فیلڈ تھیوری آن لائن کلاس اور ہوپفلی جتنے لوگ اویلیبل ہمارے ساتھ ہونے چاہیے تب تک سارے نہیں آئے تو ہم ان سب سے کچھ سب کا ویٹ کر لیتے ہیں اور اس کے علاوہ کوئی اگر اب تک سوال ہے آپ کا مبین بھائی تو پوچھ لیجیے میں آپ کے سوالوں کا جواب دے دوں گا اور اس طریقے سے ہم سیشن کو اسٹارٹ کر لیں گے تو جس پڑھی ہو آپ نے بھائی چیزیں پڑھ بھی رہے ہیں یا نہیں آپ پڑھ رہے ہیں سر سر دوسری کلاسز بھی ہوتی ہیں سر مطلب کہ جب فارغ ہوتے ہیں نا سر کیونکہ اسائنمنٹ بنا رہے تھے آج بھی ہم سارے تقریباً دو کوسچن رہ گئے تھے ہمارے نا اچھا تو ساتھ ساتھ کر بھی رہے ہیں سر کوسچن نمبر ون آپ کو سر کہا تھا میں نے سر وہ ابھی تک نہیں ہوا ہے یار وہ مجھے مل نہیں پا رہا اور آپ اس کی جگہ کوئی بھی تھیوری کا سوال لکھ لیں جو ریلیٹڈ ریگارڈنگ ہے لیکن اسٹارٹنگ میں میں نے اس کے حوالے سے جہاں تک یاد ہے وہ بیسک تھیوری کا ہی کوشچن ہوگا جو میں نے اس سے ریلیٹڈ کروایا ہوگا پہلا سوال ویسے کون سا تھا میرا جو میں نے آپ لوگوں کو کروایا تھا سر پہلا نا سر آپ نے بولا تھا کہ نا میں نے ریکارڈنگ میں بول دیا ہے تو سر وہ ابھی تک نا آن لائن کلاسز نہیں ہو رہی تھی جسے آپ ریکارڈنگ کر کے لیکچر اپلوڈ کر دیتے تھے تو سر فور لیکچر سے آن لائن شروع ہوئی تھی کلاسز نا مطلب زوم ایپ پہ مطلب کہ دوسروں بچے بھی آ رہے تھے تو سر اس تب سے سارے ہم جوائن کر رہے تھے سر تو سر ہم نے دیکھا بھی بار بار نا ہر کسی کو مطلب نا کہ کہیں سر نے بولا تو نہیں ہے لیکن سر بولا ہی نہیں تھا صحیح صحیح ٹھیک ہے تو کوئی سوال نہیں ہے تو ہم تھوڑی دیر ویٹ کر لیتے ہیں کچھ منٹ اگر سارے بچے جوائن کر لیتے ہیں تو ہم سیشن کو دین ٹوٹل مطلب سر 14 سوال ہیں نا مطلب اسائنمنٹ نمبر 1 میں تو اس کا پہلا نہیں مل رہا ہے باقی 13 ہے نا جو سر وہ ہو گئے ہیں کمپلیٹ الحمدللہ آپ 13 کر لیں اتنے میں جب تک وہ نہیں ملتا تو کوئی بات نہیں 13 ایکسیپٹیبل ہیں آپ کوئی مسئلہ نہیں ہے باقی لوگ بھی اتنے کر لیں اگر مجھے مل پاتا ہے اتنے میں بائٹ کر دوں گا آپ لوگوں کو نہیں مل پاتا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے ابھی ویٹ کر لیتے ہیں باقی سب لوگ جوائن کر لیں تو سیشن کو اسٹارٹ کریں گے آج جو ہے اپلیکیشن آف الیکٹرو میگنیٹک فیلڈ تھیوری کے اوپر آج کا لیکچر ہم کریں گے جو کچھ ویڈیوز کے اوپر ہوگا نا جو ہم ڈسکس کریں گے ٹھیک ہے چیپٹر نمبر 10 اسٹارٹ کرنا تھا نا سر آج وہ نہیں ہو رہا نہیں 10 اسٹارٹ مسئلہ یہ ہے کہ میں بہت چیزیں آگے لے کے چل گیا ہوں اور 10 بھی اسٹارٹ ہم کریں گے لیکن ریئلسٹک اپلیکیشن اگر اس سے ریلیٹڈ ہونا تو ذرا وہ ویژولائز لیول پہ زیادہ اچھی طرح سمجھ آ جاتی ہیں تو ہم وہ بھی سب ڈسکس کریں گے لیکن 10 چیپٹر کا مطلب سمجھ رہے ہیں اس کے بعد 11 بھی ہوگا سر بس اللہ مالک ہے سر تو اس لیے میں چاہ رہا ہوں کہ چیپٹرز بہت زیادہ نہ ہوں لیکن اس میں اینیمیشن ویڈیو ریلیٹڈ بھی ہوں تو بہت اچھا ہو جائے گا صحیح ہے
क्योंकि सर हम असाइनमेंट भी कर रहे हैं ना, तो सॉल्व कर करके कर रहे हैं ताकि सर प्रैक्टिस रहे, सर पेपर्स भी आ रहे हैं। यही मकसद है उसका। और मिड और फाइनल साथ होंगे तो वो उसमें ये होगा कि यस सब सर। एक ही कंबाइंड पेपर होगा। अब देखते हैं वो किस पैटर्न में बनेगा। सर पेपर मतलब सारा मतलब कुछ होंगे थ्योरिटिकल, कुछ न्यूमेरिकल भी होंगे सर, या सारे न्यूमेरिकल होंगे? नहीं, थ्योरेटिकल होंगे और न्यूमेरिकल भी उसमें होंगे। इस तरह से ही सवाल होगा, थ्योरी और न्यूमेरिकल, इसके अलावा और कुछ नहीं होगा। तो फारिस भाई ने भी हमें ज्वाइन कर लिया, तो अभी कुछ 1-2 मिनट का वेट कर लेते हैं और फिर सेशन को हम कंडक्ट कर लेंगे और स्टार्ट कर लेंगे। ठीक है, तो वेट करते हैं कुछ देर।
गुर्रेज भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, तो मैंने जिस तरीके से डिस्कस किया था आज हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स के ऊपर उसकी एप्लीकेशंस को डिस्कस करेंगे। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के ऊपर जो एप्लीकेशंस हैं उनको हम डिस्कस करेंगे, और कुछ जो रिलेटेड रिगार्डिंग हमारी चीज़ें हैं वो भी रिव्यू करेंगे। उसकी एप्लीकेशंस के ऊपर भी हम कुछ एनिमेशन और वीडियो इसलिए डिस्कस कर रहे हैं ताकि आप लोगों को उसकी अवेयरनेस मिल सके कि हम जो टॉपिक पढ़ रहे हैं, चीज़ें देख रहे हैं, वो कहीं बाकायदा अप्लाई भी होती हैं। कुछ मेरे दोस्त या अगर सोच रहे हो कि हम लेक्चर नहीं पढ़ रहे बल्कि लेक्चर की चीज़ें ही हैं, लेकिन अगर आपने देखा हो तो मैंने 10 चैप्टर तक पहुंचा दिया है, मतलब 10वां चैप्टर अब शुरू करना है हमें। तो 10वां चैप्टर जो हमें शुरू करना है उसके लिए मुझे आप लोगों को बहुत सारी इसमें चीज़ें दिखानी होंगी, और 10वां चैप्टर फिर 10th चैप्टर उस लेवल का है, तो इसलिए इस लेवल की जो चीज़ें हैं वो बहुत ज़्यादा आगे हो जाएंगी। तो मैंने सोचा आप लोगों को साथ साथ मैं वो चीज़ें भी दिखाऊं जो कि हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड हैं। तो मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है और मेरी स्क्रीन शेयर हो रही है आप लोगों से, और वीडियो की आवाज़ आ रही है? ये आवाज़ आ रही है सर? वीडियो की नहीं आ रही सर। मैं दोबारा चलाता हूँ। अब आ रही है? नो सर, वीडियो नहीं आ रही सर। अच्छा, मेरे ख्याल में हाँ, ये इस तरीके से मैं जब आप आपका माइक दीगर एक्टिविटीज में और आपका वॉइस नोट व्हाट्सएप पे काम नहीं करता, जब आप जूम से कनेक्ट होते हैं, तो मोबाइल एप्लीकेशंस के अंदर एक ये चीज़ है कि जैसे ही आप कनेक्ट करते हैं तो आपकी बहुत सारी चीज़ें एक दूसरे से काम नहीं कर पाती हैं, तो उसमें ये प्रॉब्लम रहती है। तो हम एक काम करते हैं, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा और आप उसको ऐसे समझ लीजिएगा। तो ये इंटरेक्टिव सेशन के तौर पे हमारी जो हम वीडियो करेंगे एनिमेशन के लिए, तो वो भी आपके लिए हेल्पफुल होगी चीज़ों को समझने के लिए। क्या आप सब लोग एग्री करते हैं? और अगर सब मना करते हैं तो फिर हम लेक्चर पर आ जाते हैं डायरेक्टली। नहीं सर, ठीक है सर, जैसा। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि फिर 14-15 चैप्टर तक चला जाऊंगा ना मैं, मजीद अगर चाहता ही जाऊं तो। यस सर, सही है। बस सर 12 चैप्टर सही है सर। सर सही है, वीडियो दिखा दे, कोई इशू नहीं। तो मैंने यही सोचा है कि वीडियो रिलेटेड चीजें अगर हम डिस्कस कर लें तो एप्लीकेशन और एनिमेटेड लेवल पे चीजें समझना जरा आसान हो जाती है। बहुत ज्यादा चैप्टर पढ़ाकर मुझे कोई फायदा नहीं है उसका ना, एफिशिएंसी कोई मेरी नहीं बढ़ जाएगी। तो जरूरी है कि हम जितना पढ़ें कम से कम एप्लीकेबल लेवल तक या जो अप्लाई हो रहा हो वो भी चीज सीखें तो बहुत अच्छा होगा हमारे लिए ना। तो हम शुरू करते हैं इसको, और अब मैं इसकी तरफ आता हूँ, उसको समझाने की तरफ और प्ले करने की तरफ। तो उसको स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, तो पहली चीज ये है कि हम इसमें जो चीजें डिस्कस कर रहे हैं वो एप्लीकेशन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स के ऊपर है, कि हमारी जो वो चीज़ें हैं जो रिलेटेड टू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स हैं उन पे हम डिस्कस करेंगे। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म इज अ ब्रांच ऑफ फिजिक्स इन्वॉल्विंग द स्टडी ऑफ द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, अ टाइप ऑफ फिजिकल इंट्रैक्शन दैट अकर्स बिटवीन इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल्स। तो ये एक विकीपीडिया की डेफिनेशन है। अच्छा, मैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी पढ़ रहे हैं, तो ये थ्योरीज ही हैं और इनकी इम्प्लीमेंटेशन और एप्लीकेशन हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। अच्छा, बीच में मेरी आवाज़ नहीं आ रही हो या स्क्रीन सही से शेयर नहीं हो रही हो तो मुझे इन्फॉर्म कर दीजिएगा। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि सब लोगों को ये चीज़ें शेयर हो रही हैं, ठीक है ना। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म की ये एक डेफिनेशन है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म एक ब्रांच है फिजिक्स की जो कि इन्वॉल्व करती है स्टडी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, फिजिकल इंट्रैक्शन के मतलब उसकी इंट्रैक्शन किस तरीके से, और चार्ज पार्टिकल की स्टडी के बारे में डिस्कशन हुई है। चार्ज पार्टिकल के बारे में लास्ट हमने डिस्कशन की भी थी इसमें कि चार्ज पार्टिकल किस तरह रिलेट करते हैं, किस तरह रिएक्ट करते हैं, तो वो सब चीज़ें हैं इसमें। तो अब इसके अंदर जो चीज़ें हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के बारे में ही डिस्कस होंगी जो कि उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बेस अप्लाइंसेस के अंदर इस्तेमाल होती हैं। तो इसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमें ये चीज़ पता होनी चाहिए कि इसकी बैकग्राउंड स्टडी और ये चीज़ कहाँ से आई है। तो डैनिश साइंटिस्ट हिंस क्रिस्टेड ओरिस्टेड, हमने इनके रूल भी पढ़े, डिस्कवर दैट इलेक्ट्रिक करंट क्रिएट मैग्नेटिक फील्ड, और राइट हैंड रूल का भी बेसिक
जो कॉन्सेप्ट था वो हिंट्स क्रिएटेड और एस्टेड नहीं प्रोवाइड किया था हमने। तो ये एक बहुत अहम बंदा है जिसने इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड का रिलेशन एक दूसरे से बताया था। इसी तरीके से ब्रिटिश साइंटिस्ट हमारे हैं विलियम स्टर्जियन इन्वेंटेड द इलेक्ट्रोमैग्नेट। इन्होंने इलेक्ट्रोमैग्नेट बताया था। अच्छा आप कोई बताएगा इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है? मैंने दो लेक्चर पहले भी ये बात बताई थी, आप बताएं इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है? दुर्रेज पारिस बताएं, ये तो बहुत आराम सिक्स क्लास में सेवन क्लास में मुझे पता था इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या है भाई, किताबों में लिखा होता है साइंस की, तो ये तो बेसिक लेवल की बात है। बताएं आप लोग इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या है? मेरे भाई मेरे दोस्त आपके माइक कहीं म्यूट तो नहीं है? फारिस चले गए, दुर्रेज हैं, मोहम्मद मुबीन ताहिर भी हैं, आप लोग बताएं इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है? थोड़ी देर सोचें, अजान हो रही है, हम थोड़ा ब्रेक लेते हैं और फिर कंटिन्यू करें। सर आवाज़ नहीं आ रही। वो इसलिए नहीं आ रही क्योंकि अजान हो रही थी ना, मैंने कहा था थोड़ी देर चुप हो जाता है इसलिए मैं खामोश था और आपसे एक सवाल पूछा था मैंने भाई। ये मेरे ख्याल में आप क्लास लेते हुए शायद मोबाइल रख के चले गए थे, एक सवाल पूछा हुआ है मैंने सब लोगों से। नहीं सर असल में ऑफिस में हूँ तो बार बार मैनेजर साहब आते ना तो राउंड राउंड लगाने, तो हैंड फ्री नहीं लगा के रख सकता। अरे भारत लेकिन हम सुबह की क्लास भी तो लेते हैं, आप सुबह की क्लास करंट। एक मिनट मैं बोल रहा हूँ दुरेश भाई, आप सुबह की क्लास क्यों नहीं लेते? सर सुबह जो है मेरा 7 बजे ऑफ होता है तो उसके बाद जाता हूँ तो बहन को कॉलेज छोड़ने जाता हूँ, फिर आके सोता हूँ तो फिर सर आँख नहीं खुलती। सीरियस बात ये, टू बी ऑनेस्ट। अभी भी आप जॉब पर हैं सुबह मतलब आते हैं और अभी भी जॉब पे जाते हैं मतलब? सर अभी मेरी टाइमिंग जी सर नाइट की मेरी शिफ्ट है। अच्छा, तो बहरहाल कैसे फ्लेक्सिबल हो उसको अटेंड कर लें भाई लेक्चर को। बहरहाल जी जी सर मैं कोशिश करता हूँ सर। ठीक है, तो मुबीन भाई आप बता रहे थे इलेक्ट्रोमैग्नेट के बारे में, बताएं। यस सर, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड है ना सर, ये प्रोड्यूस करती है सर इलेक्ट्रिक करंट सर, और ये यूजुअली सर मतलब कॉइल्स नहीं होते सर, इनकी कॉइल्स सर, कॉइल्स के सर जैसे राउंड होती हैं सर, उसके अंदर सर वो इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस करती है। सही सही, फारिस भाई आप बताएंगे इलेक्ट्रोमैग्नेट किसे कहते हैं? सर क्या क्वेश्चन था आपका? मेरी सर वो डिस्कनेक्ट हो गया था वाईफाई की वजह से। सवाल ये है भाई, ये लिखा हुआ है देखिए, इलेक्ट्रोमैग्नेट इस बंदे ने इन्वेंट किया था 1824 में। मैं पूछ रहा हूँ इलेक्ट्रोमैग्नेट एक 6 क्लास से पढ़ने वाले बच्चे को पता होता है, बस ये बताते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है। सर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टाइप होता है सर मैग्नेट का, और बस सर जिससे प्रोड्यूस होता है इलेक्ट्रिक करंट, जिससे प्रोड्यूस होता है इलेक्ट्रिक करंट। और यस सर, और इसके अलावा और उसका सर जो सर इसका जो कंसिस्ट होता है वो होता है वायर के वायर टू कॉइल के जरिए सर होता है। मैं और सर जो करंट उस वायर के थ्रू पास होता है वो मैग्नेटिक फील्ड
क्रिएट, उससे मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होती है जो जब करंट पास होता है उस वायर से। सही, ये सारी बातें जो है ना फजूल है, मतलब इनका कोई लेना नहीं है इलेक्ट्रोमैग्नेट से। और मुबीन भाई भी ये बस ऐसे ही मतलब बातें कर रहे हैं, इनका इलेक्ट्रोमैग्नेट से लेना ना कुछ भी नहीं है। सिंपल सी डेफिनेशन है इलेक्ट्रोमैग्नेट, उसे कहते सर इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। जी जी बोलें सर, आप बताएं, आप बता रहे थे। सर इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म इज अ ब्रांच ऑफ फिजिक्स इन्वॉल्विंग द स्टडी ऑफ द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, फॉर एग्जाम्पल बिटवीन इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिकली चार्ज जो होते हैं उनके दरमियान जो फिजिकल इंटरेक्शन जो करते हैं उसको हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म कहते हैं। कौन सी वेबसाइट से देख के बता रहे हैं? सर वेबसाइट से नहीं, ये मैंने एक एग्जाम्पल खोली हुई थी तो उसके अंदर आ रहा था, आप इनसे सवाल कर रहे थे तो मैं वही पढ़ रहा था। देख के बताया था भाई, देखें सिंपल सी बात ही है सर, लेकिन एग्जांपल मैंने अपने पास से की। अच्छा जी, इसका मतलब आप बताएं क्या है जो आप बोल रहे हैं? किस चीज का सर? आपने पूरी बात बताई है इलेक्ट्रोमैग्नेट के बारे में, ये तो आपने अंग्रेजी में बात कर दी ना, इसका मतलब क्या समझे हैं आप ये तो मुझे बताएं। सर इसका मतलब ये है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म जो है फिजिक्स की एक ब्रांच है, उसके मतलब फिजिक्स रिलेटेड ये इन्वॉल्विंग फिजिक्स है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में। फॉर एग्जांपल जैसे कि बिटवीन इलेक्ट्रिसिटी चार्ज जो होते हैं उनके दरमियान इंटरेक्शन करवाती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फिजिकल। ये बिल्कुल ये करवाती है, लेकिन ये खुद क्या है इसका जवाब मैं जानना चाह रहा हूँ आप लोगों से ना। तो मैं भी एक मेरी छोटी सी नाटक राय है, अगर आप सब लोग को सुने और समझें तो बहुत एक आसान सी डेफिनेशन है। इलेक्ट्रोमैग्नेट उस मैग्नेट को कहते हैं जो इलेक्ट्रिसिटी से बनता है, खत्म बस। तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है वो मैग्नेट जो इलेक्ट्रिसिटी से बनता है उसे इलेक्ट्रोमैग्नेट कहते हैं। और ये रूम कूलर आपका ही हुआ और ये जो पानी पीने का कूलर है ये भी आपका ही हुआ। बहुत बहुत शुक्रिया मुबीन भाई, आपने बिल्कुल सही बता दिया। तो हम सेशन पे आते हैं और मुबीन भाई ने जिस तरह बताया कि वो मैग्नेट जो इलेक्ट्रिसिटी से बनता है उसे इलेक्ट्रोमैग्नेट कहते हैं, तो यही चीज इन्होंने बताई थी विलियम स्टर्जियन ने 1824 में। ठीक है जनाब, ही फर्स्ट इलेक्ट्रोमैग्नेट वॉज हॉर्सशू। हॉर्सशू की शेप है ये ना मैग्नेट की, उन्होंने बनाई थी फर्स्ट टाइम। तो ज़्यादातर मैग्नेट तस्वीरों में, ज़्यादातर मैग्नेट बच्चों की एनिमेशन में आपको नजर आएगा शू शेप के अंदर, हॉर्सशू शेप। पीस ऑफ आयरन दैट वॉज रैप विद अबाउट 18 टर्न्स, इसमें 18 टर्न दिए गए थे तार के ना, घुमा घुमा के तार के एक तरफ यहाँ निकाला, यहाँ से घुमाना शुरू किया था, तो दोनों तार को अलग निकाले और फिर 18 टर्न्स के बाद बार ऑफ कॉपर, कॉपर की बार के ऊपर इन्होंने इसको बनाया था। कॉपर की बार मैटर ऑफ मेटल होती है, वो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी नहीं रखती, लेकिन अगर हम एक इलेक्ट्रिकल वायर को यहाँ से रैप करें और उसे इलेक्ट्रिकल सिग्नल प्रोवाइड कर दें, तो इलेक्ट्रिकल बार को इलेक्ट्रिकल सिग्नल इस तरह प्रोवाइड करके रैप करके होता यह है कि इलेक्ट्रिकल सिग्नल नतीजे में जो मैग्नेटिज्म इसके राउंड अबाउट अराउंड पैदा हो जाता है उसे इलेक्ट्रोमैग्नेट कहते हैं जनाब। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट दिया था 1824 में इन ब्रिटिश साइंटिस्ट है। यहाँ तक बात क्लियर है? कोई चीज़ समझ नहीं आई किसी को तो पूछ लीजिए। सही है सर, क्लियर है, आगे चलते हैं जनाब। तो इस तरीके से मजीद हम इसमें आगे चलते हैं और इन ब्रिटिश साइंटिस्ट के बाद जो अगली एवोल्यूशन है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के बारे में उसे हम आगे चलते हैं। डॉक्यूमेंट्री मकसद पढ़ने का यही है कि आपको उसके बारे में अवेयरनेस मिल सके। उसके स्टेज हैज बीन गो अहेड एंड डिस्कस फाइव मोस्ट यूज्ड ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक अप्लायंसेस। सो डोरबेल में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का इस्तेमाल होता है, कि डोरबेल के अंदर ये जो आपकी इलेक्ट्रिसिटी जाती है डोरबेल में इलेक्ट्रिसिटी जो जाती है उसमें एक वो लगा होता है, देखिए एम्पलीफायर होता है एक डोरबेल के लिए, इलेक्ट्रोमैग्नेट बना हुआ होता है, तो जब आप प्रेस करते हैं बटन डोरबेल का तो करंट कोर में से पास होता है और उसके नतीजे में उसके सर्किट के अंदर जाता है जो कि एम्पलीफायर का होता है और उसके नतीजे में उससे साउंड प्रोड्यूस होता है। तो उसमें जो साउंड पैदा करने वाली चीज़ है वो उसका मैग्नेट है। तो
इलेक्ट्रिसिटी के नतीजे में साउंड पैदा होता है। तो ये फिनोमेना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का है, यानी बिना मैग्नेट के आप इसे सुन नहीं सकते और इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करना जरूरी है। तो ये फिनोमेना बनता है इलेक्ट्रोमैग्नेट का। डोर लॉक सिस्टम के अंदर जो कि आप इलेक्ट्रिकल डोर को इस्तेमाल करते हैं उसके अंदर भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की एप्लीकेशन इस्तेमाल होती है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म समझ रहे हैं। कंप्यूटर हार्डवेयर एंड मेमोरी स्टोरेज डिवाइसेस, इन सब के अंदर जैसे आपको पता होगा कि हार्ड डिस्क को आपकी मैग्नेटिक डिस्क भी कहा जाता था। सब लोगों ने 9 अगर उससे किया है कंप्यूटर साइंस से और अगर पढ़ के किया है तो आप लोगों को ये सारी बातें पता होंगी कि कंप्यूटर की हार्ड डिस्क को या मेमोरी को मैग्नेटिक मेमोरी भी कहा जाता है क्योंकि इसमें मैग्नेटिज्म के अंदर वो चीज़ें स्टोर होती है। और बैकग्राउंड बड़ी अच्छी 9 क्लास की किताब में दी हुई थी ये सारी चीज़ें कि जिस तरह मैग्नेटिज्म के अंदर फॉलो करते हुए उसमें डेटा स्टोर होता है। और वो मैग्नेटिज्म के कैसे होता है, आप सप्लाई प्रोवाइड करते हैं उससे मैग्नेटिज्म बनता है और डेटा उस तरह उसमें स्टोर हो पाता है। तो ये कॉन्सेप्ट इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का भी था, डेटा स्टोरेज का हार्डवेयर की स्टोरेज डिवाइसेस के तौर पे कंप्यूटर के अंदर। इलेक्ट्रिक फैन के अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेट का कॉन्सेप्ट पैदा होता है, जब करंट प्रोवाइड करते हैं तो कॉइल के अंदर इंड्यूस होता है और फैन के अंदर भी चीज़ें प्रोड्यूस होती हैं, उसके नतीजे में फुलफिलमेंट आपकी होती है और उससे आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के नतीजे में चीज़ें रोटेट होती हुई नज़र आती हैं, खासतौर पर DC फैन के अंदर। मेडिकल सिस्टम्स जो आपके होते हैं बहुत सारे, उनमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की अप्लायंसेस के तौर पर उसको इस्तेमाल किया जाता है। तो ये 5 बेसिक एप्लीकेशन है जिनके अंदर इस्तेमाल किया जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के अंदर। अच्छा, इसी तरीके से डोर बेल की एप्लीकेशन में ये बता रहे हैं किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। अच्छा, मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है आपको? मेरी स्क्रीन शेयर हो रही है, ये एनिमेशन जल्दी भी नज़र आ रही है आप सब? यस सर। ओके, वर्किंग प्रिंसिपल के बारे में ये बता रहे हैं डोर बेल में वो किस तरह काम करता है, वो मैंने एक्सप्लेन कर दिया है कि साउंड प्रोड्यूस करने में और किस तरह इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करते हैं आप, उसमें से इलेक्ट्रोमैग्नेट बनता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट के नतीजे में जो उसमें स्पीकर और कॉइल लगे होते हैं तो उससे वो चीज़ समझ आती है, नज़र आती है। डोरबेल सिस्टम के अंदर, डोर लॉक सिस्टम के अंदर अगर आप इसे देखें तो इसके अंदर जो इलेक्ट्रिक डोर खास तौर पर होते हैं, जैसे आप बहुत सारे लोगों को पता होगा कि अमूमन जो फर्स्ट सेकंड थर्ड फ्लोर पर रहते हैं और दरवाज़ा ग्राउंड फ्लोर पर लगा हुआ होता है, तो अमूमन करते ही हैं कि बार बार किसी को ऊपर से नीचे आना चलने के लिए दरवाज़ा खोलने से बेहतर ही होता है कि वो बटन सिस्टम लगा देते हैं इलेक्ट्रिक डोर का। अब ये जो लॉक होते हैं ना, इनके पीछे तार निकली हुई होती है जिनके ज़रिए से ये ऑपरेट होते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट। होता यह है कि जब आप बटन प्रेस करते हैं तो करंट इसके अंदर से गुजर के जाता है और इसके अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेट बनता है और वो लॉक जो है रिलीज हो जाता है और दरवाज़ा खुल जाता है। तो जो बटन प्रेस करेगा वो दरवाज़ा उसके लिए वो खोल पाएगा और इस तरीके से इससे सेफ्टी भी रहती है और इलेक्ट्रोमैग्नेट की एप्लीकेशन इसमें इम्प्लीमेंट भी होती है। और जो लोग 10th फ्लोर के ऊपर या 3rd फ्लोर के ऊपर या इवन 1st फ्लोर पर भी रहते हैं तो बटन प्रेस करके वो ये चीज़ कर सकते हैं। हम एक जगह ट्यूशन पढ़ने जाते थे, मैं मेरे दोस्त वगैरह, तो 9 और 10 क्लास में उन सर के घर में ना ये चीज़ लगी हुई थी। तो वो फर्स्ट फ्लोर पर रहते थे तो बार बार किसी को ऊपर नीचे करने से बेहतर ये था, उन्होंने इलेक्ट्रिक सिस्टम लगा लिया था घर के लिए, ऊपर से बटन को प्रेस करते थे और नीचे आके वो दरवाज़ा खुल जाता था और हम आ जाते। तो हमारे लिए कोई दरवाज़ा खोलने के लिए नहीं जाता था, लेकिन सारा मसला तब होता है जब घर में लाइट नहीं हो, तो फिर ये सिस्टम काम नहीं करता बस, क्योंकि इलेक्ट्रिक ऑपरेट है तो फिर बंदे को नीचे आना पड़ता है। तो उसका वर्किंग प्रोसीजर यही है कि जब आप बटन प्रेस करते हैं तो करंट इसके कॉइल के अंदर वो प्रोड्यूस होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के नतीजे में इसकी वो लॉक वहाँ से हटता है और ये डोर जो है रिलीज हो जाता है लॉक के नतीजे में और डोर ओपन हो जाता है। तो ये इस तरीके से काम करता है। बीच में कोई सवाल किसी का हो तो पूछ लीजिएगा कि, लेकिन हम ये एप्लीकेशन डिस्कस कर रहे हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म की, कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी किन किन अप्लायंसेस या एप्लीकेशन में इस्तेमाल होती है। तो वो सारी चीज़ें इंट्रैक्शंस फेज बेहतर रहती हैं समझने के हवाले से भी, और ये एक नया तरीका है बच्चों को पढ़ाने का भी वीडियो बेस्ड। उससे फ़ायदा ये होता है कि आपका जहन इससे अच्छा खुल जाता है और उस कोर्स की अहमियत का अंदाज़ा होता है कि वो कहाँ कहाँ इम्प्लीमेंट हो रहा है। तो ये मकसद है कि हम इसको एनिमेशन में दिखा रहे हैं। कंप्यूटर हार्डवेयर एंड द मेमोरी स्टोरेज डिवाइस, अगर आप इसको गौर से देखें, इसको सब लोग जानते हैं क्या चीज़ है ये?
कोई बताएगा भाई क्या चीज है? कैसेट, पुरानी जो कैसेट लगती थी ना टेप वगैरह में। सही बात है भाई, सही बात है, सब याद आ गया आपको क्या क्या चलती चीजें इस पे, और मतलब क्या क्या जमा करके रखते थे, गानों की कैसेट है, गानों की, नातों की, सब इस कैसेट में सेव होता था। तो इसको और सब लोगों ने देखा, दुरेश भाई तो चले हमारे बुजुर्ग हैं, उन्होंने तो देखा ही होगा ये जमाना, बाकी सब लोगों ने देखा है ये चीज क्या है? यस सर। अच्छा मुमीन भाई आपने भी देखा होगा ये। तब भी देखा है सर, अभी हम छोटे हैं सर। अच्छा तो बहरहाल ये भी हमारी एक स्टोरेज डिवाइस है जिसके अंदर डेटा हमारा स्टोर होता है, और हमने इसको इस्तेमाल किया है अपने मल्टीपल ऑडियो ऑडियो सिस्टम्स में लगाकर, हमारी जो ऑडियो फाइल्स थी इसके अंदर सेव करके, और इसमें रिकॉर्डिंग वगैरह ऑप्शन भी हो जाया करता था कि आप इसके ऊपर रिकॉर्ड कर सकते हो चीज़ें। ये रिकॉर्डिंग का ऑप्शन ही बहुत सारे लोगों को पता होगा कि इस कैसेट के अंदर रिकॉर्ड किया कैसे जा सकता है टेप रिकॉर्डर के जरिए से। तो टेप रिकॉर्डर के जरिए इस कैसेट सिस्टम के ऊपर ये चीज़ रिकॉर्ड होती थी। अच्छा इसके ऊपर ये राइट कैसे किया जाता है? तो इसके ऊपर राइट करने के लिए जो आपका सिस्टम है उसको इलेक्ट्रोमैग्नेट बनना ज़रूरी है, क्योंकि ये टेप जो है ना ये मैग्नेटिक टेप होती है, तो इसमें ये रील चलती है ना रील, इस रील से भी बहुत सारे लोग पतंग उड़ाते थे अगर आपको याद हो। तो ये एक मैग्नेटिक रील होती है, और इलेक्ट्रिकल सिग्नल के जरिए से इसमें MP3 का या ऑडियो सिग्नल को स्टोर किया जाता था। तो एक कंप्यूटर हार्डवेयर, देन ये फिर ऑडियो से वीडियो एप्लीकेशंस तक गई, जो हम कंप्यूटर के अंदर चीज़ें एनालाइज करते थे। वो वीडियो एप्लीकेशन नहीं कहते, वो भी ऑडियो ही थी, लेकिन हम उसे रन करना, वो 2D सिग्नल जैसे हार्ड डिस्क के अंदर हम करते थे, हार्ड डिस्क, और इसके अलावा एक वो चीज़ होती है फ्लॉपी डिस्क, फ्लॉपी डिस्क के अंदर हम करते थे। सब लोगों को पता है फ्लॉपी डिस्क क्या होती है? सब लोग जानते हैं। यस तो फ्लॉपी डिस्क एक USB की तरह होती थी पहले, जिसके अंदर डेटा को सेव किया जाता था, और ये भी एक फ्लॉपी डिस्क USB की तरह ही थी पहले, लेकिन इन सब में मेमोरी कम हुआ करती थी, KBs या बाइट्स के अंदर हुआ करती थी, डेटा इसमें स्टोर होता था। फिर टेक्नोलॉजी का एवोल्यूशन बढ़ता गया, और आपने अगर एक रीसेंट टेक्नोलॉजी भी देखी हो तो वो मेमोरी कार्ड जो आपके मोबाइल में लगता है वो 1 TB का भी आ चुका है। 1 TB का मेमोरी कार्ड जो चंद मोबाइलों में अब तक सपोर्टिव है। तो 1 TB का मतलब समझते हैं, मतलब 1000 GB ये मेमोरी कार्ड यस तक आ सर। चुका है। तो और ये सिर्फ बाइट्स के ऊपर है मेमोरी। तो टेक्नोलॉजी ने ये एवोल्यूशन किया है, तो हम इसको आगे लेके चलते हैं मजीद। तो अगर 1 मिनट का ब्रेक लेते हैं, मेरी कॉल आ रही है, हम इसको देखते हैं। हेलो सलाम वालेकुम सर। जी कंटिन्यू करते हैं अगेन सेशन को।
तो आप जिस तरह देख रहे हैं कि बुक्स आर हैवी एंड हंड्रेड्स ऑफ किलोग्राम कैन बी स्टोर इन फ्यू मिलीग्राम ऑफ मेमोरी स्टिक एंड डेटा ऑफ स्टोर इन इलेक्ट्रोमैग्नेट। अच्छा ये सब लोगों को पता है क्या चीज़ है, सब लोग जानते हैं सर? एक हार्ड डिस्क टाइप की चीज़ है जिसके अंदर डेटा स्टोर हो जाता है, और ये आजकल मार्केट में अवेलेबल है 500 टेराबाइट की और 10 टेराबाइट या 50 टेराबाइट की अवेलेबल है मार्केट में आसानी से। ये एक हार्ड डिस्क टाइप की एक वो है स्टोरेज जिसके अंदर यूएसबी की तरह डेटा स्टोर कर लेते हैं, और इसकी केसिंग भी आ रही है बकायदा, और लैपटॉप के केसिंग के तौर पर भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लैपटॉप की हार्ड डिस्क निकालें, उसका एक केस कन्वर्टर आ रहा है, उसके अंदर करके आप लैपटॉप और अपने पीसी से कनेक्ट करके इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, और बहुत बेहतरीन चीज़ है ये। तो अपनी 1 टेराबाइट की मेमोरी भी आप अपने तौर पर खुद बना सकते हैं। एक छोटे से कन्वर्टर की ज़रूरत है आपको, जो कि 100 रुपये तक का आएगा। तो अपनी आप खुद, मैंने खुद बनाई हुई है, 2 1 टेराबाइट के मेरे पास हैं, इसलिए मैं ये यूज़ कर रहा हूँ, इसलिए आपको बता भी रहा हूँ। कंटिन्यू करते हैं इसको आगे मजीद। एक ये चीज़ भी, कंप्यूटर की हार्डवेयर हार्ड डिस्क जो है, ये भी एक मैग्नेटिक डिस्क होती है। देखें यहाँ पे जो ये मैग्नेटिक डिस्क है ना, इसमें रोटेट करती है आपकी हार्ड डिस्क। ये आपकी लैपटॉप की और आपकी पीसी की जो हार्ड डिस्क होती है वो इस फेनोमेना पे काम करती है। तो इसके अंदर जो डेटा आता है वो इसके अंदर रोटेटरी फॉर्म के अंदर, डिस्क जो है इसके अंदर लगी हुई है, इसमें जो मेमोरी लगी हुई है वो रोटेटरी और मैग्नेटिक होती है, वो घूम रही होती है। और ये इसका वो है राइटर है ये, तो ये राइट करता है और डेटा को इंसर्ट करता है और डालता है, रिट्रीव भी कर सकते हैं इससे डेटा को। तो ये सारा काम इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के जरिए से होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का कॉन्सेप्ट नहीं हो तो ये रीड राइट, आपका कॉपी करना, पेस्ट करना, डाउनलोड करना, रिट्रीव करना डेटा, और ये सब का सब नहीं हो सकता बगैर इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के। तो यहाँ तक इसकी एप्लीकेशन है जो आप देख रहे हैं। मजीद इसमें आगे चलते हैं और इसमें देखते हैं। अच्छा एक डीसी फैन है, ये अगर आप देखें तो इलेक्ट्रिक फैन की एप्लीकेशन में अगर आप इसको देखें तो बड़ी आसानी से आपको नजर आता है आजकल। तो डीसी फैन बहुत सारे, ये तो बहुत सारे लोग, कुछ लोगों के घर में होगा भी, पता है क्या चीज़ है भाई? ये डीसी फैन है, मेरे घर में भी आई है, स्टैंड फैन के तौर पर इस्तेमाल करता हूँ मैं। लाइट चली जाती है तो बैटरी ऑपरेट लगा के मैं इसको चलाता हूँ। ये टेबल फैन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मेरा स्टैंड फैन है तो मैं कहीं भी फ्लेक्सिबली उसे रख सकता हूँ। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म किस तरह होता है, इसमें एक वाइंडिंग कोर होती है, उस पर वाइंडिंग को बाउंड किया होता है, और इर्द गिर्द इसके डीसी का मैग्नेट लगा होता है नॉर्थ और साउथ का। उसके नतीजे में रोटेटरी मैग्नेटिक फील्ड पैदा होती है, और एक मैग्नेटिक फील्ड आपकी मैग्नेट की होती है और दूसरी मैग्नेटिक फील्ड आप बैटरी के करंट से देते हैं। तो दोनों की मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे को क्रॉस करती है, तो इसके नतीजे में रोटेटरी मैग्नेटिक फील्ड पैदा होती है, और रोटेटरी मैग्नेटिक फील्ड के नतीजे पंखा रोटेट करने लगता है। तो ये एप्लीकेशन फैन की है जो हम बहुत सारी जगहों पर इस्तेमाल करते हैं और देखते हैं ये फैन की एप्लीकेशंस के अंदर। इसके साथ ही साथ जो हमारी मेडिकल की अप्लायंसेज हैं उनके अंदर भी, जो हमारी पांचवी एप्लीकेशन है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म की, उनको हम डिस्कस कर रहे हैं जो कि मेडिकल सिस्टम में इस्तेमाल होती है। तो अगर आप ये देखें तो इलेक्ट्रोमैग्नेट जो है बहुत सारे एडवांस मेडिकल इक्विपमेंट्स के अंदर भी इस्तेमाल हो रहा है, जिस तरह हाइपरथर्मिया ट्रीटमेंट फॉर कैंसर पेशेंट के लिए इम्पैक्ट एंड मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, MRI जिसे कहते हैं, MRI होता है ना, मैग्नेटिक रेजोनेंस एंड इमेजिंग। मेरे ख्याल में ये बिलाल भाई का एक मरतबा एक्सीडेंट हुआ था, उनका MRI शायद हुआ था माइंड का, याद होगा शायद दुर्रेस आपको, तो उनका MRI शायद हुआ था, तस्वीर वगैरह आपने देखी थी शायद। yes, sir. तो वो ये अलग टाइप की मशीनें भी होती हैं इसकी, जिसके अंदर देखा जाता है कि माइंड के अंदर कोई आपके मसला या कोई क्लॉज वगैरह, क्लॉट वगैरह तो नहीं बन गया, ताकि वो अपडेट करके उस चीज़ को देखी जाए। तो ये लाजमी चीज़ की जाती है। तो उन मकसद के लिए भी हाई मैग्नेटिक फील्ड का हमें एक रेजोनेटर रिक्वायर्ड होता है, जिस चूँकि एक इतनी हाई मैग्नेटिक फील्ड होती है कि अगर कहा जाता है कि ये करते वक्त अपनी आपके पास कोई भी चीज़ आयरन की नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इसका रेजोनेटर बिगड़ जाएगा। ये बहुत लाजमी बात होती है, क्योंकि इतनी हाई मैग्नेटिक फील्ड होती है इसके अंदर कि अगर आपकी जेब में कहीं भी हुआ वो फौरन उस चीज़ को लेते हुए चिपक जाएगा। मतलब आपकी जेब में हुआ ना तो आपकी जेब समेत आप चिपक जाएंगे उसके दीवार से, इतना हाई मैग्नेटिक रेजोनेटर होता है MRI के अंदर। आई थिंक MRI मशीन ही होती है वो जिसमें की जाती है। तो उसके ज़रिए से क्लॉटिंग वगैरह माइंड के पूरी ट्रांसपेरेंट तरीके से इसकी वो जांच पड़ताल की जाती है, और उससे अंदाज़ा किया जाता है कि कोई मसला तो नहीं है बॉडी पार्ट्स के अंदर, माइंड के अंदर। तो उसकी बाकायदा पूरी स्टडी है, इमेज प्रोसेसिंग इसमें की जाती है, सर फारिज इसके ऊपर PhD भी कर रहे हैं उन चीज़ों पर।
जी सर, बिल्कुल एग्री हूँ सर। नहीं, मैं ये कह रहा था कि सर फारिस इस एमआरआई के ऊपर पीएचडी कर रहे अच्छा हैं, एक सर फारिस भी है ना हमारे पास अच्छा फैकल्टी अच्छा में, मैं ये बात कर रहा हूँ। सॉरी सॉरी सर, मैंने तो मैंने समझा आप कह रहे हैं फारिस एग्री नहीं कर रहे। नहीं, फारिस अब इसमें पीएचडी कर रहे हैं, मैं ये अच्छा बात बता रहा था, उनका टॉपिक अच्छा है अच्छा एमआरआई इमेजेस के ऊपर ना। भारत सही कंटिन्यू सर। करते हैं, तो मेडिकल सिस्टम चीज़ें जो हैं हमारी उनमें इस्तेमाल होता है, और एक्सरे इक्विपमेंट, स्कैनर, और जो आपके एस्थमा के बहुत सारे जो ट्रीटमेंट ऑफ द डिवाइसेस होते हैं उसमें, उसके अलावा जो नर्वस डिसऑर्डर होते हैं, आपका नर्वस डिसऑर्डर अगर ख़राब हो जाए, या फिर डायबिटीज़ की जो बहुत सारी मशीन होती है वो भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बेस होती हैं, स्पाइनल कॉर्ड इंजरीज जो होती हैं उनके अंदर भी मशीनरी, जो इक्विपमेंट जो होता है अस्थमा का, उन सब के लिए जो आपकी मशीनरी होती है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बेस होती है। खास तौर पे जो आपके मेडिकल इक्विपमेंट होते हैं, स्कैनर्स, एक्सरेज, एक्सरे स्कैनर टाइप का ही होता है, एंड दी अदर इक्विपमेंट यूज इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म प्रिंसिपल ऑन दी फंक्शनिंग के ऊपर इस्तेमाल किया जाता है, जिसके ज़रिए से आपकी बहुत सारी चीज़ें ज़िंदगी आसान हो जाती है, बताने का मकसद ये है। तो हमारा यहाँ तक आज का सेशन एंड होता है। अगर आप लोगों का कोई सवाल है इसके ऊपर तो काइंडली फील फ्री टू आस्क, वरना हम इस सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि कुछ हमारे इस तरह के सेशन भी हो जिसमें हम एनिमेशन और आपको इंटरेक्टिव लेवल तक एप्लीकेशन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का सिखाया जाए, बताया जाए, जिसके नतीजे में आपको चीज़ें समझ आएँ, ठीक है ना। कोई सवाल, कोई बात किसी को करनी हो तो प्लीज़ पूछें, मैं जवाब दे दूंगा फिर उस चीज़ का। नहीं नहीं सर, क्लियर। तो अगर सब चीज़ें क्लियर है, आज के सेशन को हम वाइंड अप करते हैं, और कल सुबह इंशाल्लाह अगर लाइट ने धोखा नहीं दिया तो हम सुबह 10 बजे क्लास अपनी कंडक्ट करेंगे, और क्लास नॉर्मल टाइम 10 बजे होगी, और 10 बजे के साथ ही साथ अगर कोई 10 बजे ना ले सके तो उसको जो कन्वीनियंट टाइम लगे तो वो उस पर क्लास ले ले, रिकॉर्डेड सेशन ले ले, आना ज़रूरी नहीं है लेकिन क्लास ले ज़रूर लिया करें, ताकि आप अप टू डेट रहें टॉपिक्स के हवाले से, सेशन के हवाले से। तो इस सेशन को यहाँ पर हम ठीक एंड करते हैं, इस दुआ के साथ अल्लाह ताला आपको और हम सबका हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़, थैंक यू सो मच।